तो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों आ जाइए हमारे पास रेंज रोवर। तो इसमें प्रॉब्लम है कि सुबह के टाइम में बहुत ही ज़्यादा मिसिंग करती है, जैसे कि मिस फायर करती है। तो इसमें हम स्कैन किए और स्कैन करने के बाद 2 और 4 में फ़ॉल्ट दिखा रहा है मिसिंग का। तो हम सबसे पहले इसका चारों के चारों स्पार्क प्लग खोलेंगे और खोल के देखेंगे कि इसका कंडीशन कैसा है। तो जैसा कि मैंने स्पार्क प्लग खोल लिया है और एक कॉइल भी खोल लिया है। तो जैसा कि यहाँ पे देख सकते हो, ये इसकी कंडीशन आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। इंजन की कंडीशन एकदम मस्त है और ये स्पार्क प्लग की कंडीशन देख सकते हो, ये पीलापन आ गया है इसमें। तो जैसा कि ये मैंने चारों स्पार्क प्लग खोला है, इसमें पीलापन आ गया और ये काला काला हो चुका है। तो अभी हम इसका स्पार्क प्लग चारों के चारों चेंज करेंगे। जैसा कि ये मैंने नया ब्रांड न्यू मंगा के रखा है, तो इसको हम लगाएंगे और लगा के देखेंगे कि हमारी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व होती है कि नहीं। तो दोस्तों जैसे कि मैंने इसका चारों स्पार्क प्लग चेंज कर दिया और चेंज करने के बाद मैं ये गाड़ी सुबह के टाइम में स्टार्ट कर रहा हूँ, क्योंकि प्रॉब्लम सुबह में आती थी जब गाड़ी एकदम ठंडी रहती थी, तभी ये मिसिंग करती थी। तो अभी मैं स्टार्ट किया हूँ, जैसा कि आप देख सकते हो ये गाड़ी स्टार्ट ही है। तो ये अभी सुबह के टाइम में मैं स्टार्ट किया हूँ और एकदम ही नॉर्मल गाड़ी है, जैसे कि थोड़ा भी मिसिंग नहीं कर रही है। और इसमें जो फॉल्ट आता था 2 और 4 में मिसिंग, तो अभी ये भी देख सकते हो कोई भी फॉल्ट नहीं है, नॉर्मल है। तो दोस्तों अगर इसी तरह के प्रॉब्लम आपकी भी गाड़ियों में आता है तो सबसे पहले स्पार्क प्लग चेंज करें और उसका कॉइल भी चेक करें। अगर वो ख़राब है तो आपकी भी गाड़ियों ऐसे ही मिसिंग करती रहेगी। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे जरूर से प्रेस करें, ताकि हमारी नई नई वीडियो आप सभी के पास पहुंचती रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।